अगर अब हैदराबाद के विनाश को नहीं रोका गया तो यकीन मानिए कि इतिहास आपको कभी माफ नहीं करेगा। हैदराबाद यूनिवर्सिटी के जंगल में विकास के नाम पर विनाश किया जा रहा है। 400 एकड़ के जंगल पर बुलडोजर चलाया जा रहा है और पक्षियों के घरों को उजाड़ा जा रहा है। जिस मोर को आप अपना राष्ट्रीय पक्षी कहते हैं, अब वही मोर रो रहा है क्योंकि आप उनके आशियाने को उजाड़ रहे हैं। और जानवर तभी रोते हैं तब क्या तो उनको पीड़ा होती है या फिर आप उनको तकलीफ देते हैं। और जो लोग कहते हैं कि